अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। टोयोटा लैंड क्रूज़र BX-R एंड B8 गाड़ी 2008 मॉडल है। गाड़ी का मसला है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो गाड़ी कैरिंग हो रहा है बट अपने कार नहीं मार रहा है। तो गाड़ी आपको पावर ऑन करके दिखाए आपको। तो आ जाओ सामने। तो गाड़ी आपको जो कैरम पुली है ना, वो कैरम पुली पूरा रिमूव है। तो अभी स्टार्ट नहीं कर सकते। बस आपको देखो कैरम सेंसर को वायर, एक्स्ट्रा वायर लगाया, फीशा ग्रिप टूट गया। टूटने के बाद एक्स्ट्रा वायर लगा के मैं टेस्ट किया, आपको दिखाएगा। अभी ये अभी कैरम सेंसर का वायर है। कैरम सेंसर का वायर है अभी ए माइनस है, ग्रीन कलर का माइनस है। दोनों आपको कैरम सेंसर से कंप्यूटर से आते हैं और ये आपको पाल्स है, ठीक है। तो अभी दिखाएगा आपको। अब वो ये प्लग लगा के आपको दिखाएगा, ठीक है। अभी स्टार्ट कैरिंग नहीं करेगा। तो आपको ये देखो डिस्ट्रीब्यूटर लेके आया लगाने के लिए, ठीक है। और अभी आपको दिखाएगा कैसे करंट मारेगा, ठीक है। अभी हाथ से मार देता है, आवाज़ सुना है ना। तो बगना मोबाइल पकड़ो, वो पकड़ो, वो वायर लगा पकड़ो, दोनों वायर बाल फ्री हो गए। देखा जाने जी ओके, ठीक है। ये देखो लगाया। उधर देखो, कौन देखा? उधर देखो, देखा जाने बाल तुम्हारा लाइट हो रहा है। वीडियो 2 नंबर पार्ट में आपको कैरिंग सेंसर का कंप्यूटर से कितना नंबर पिन में आता है वो भी दिखाएगा। तो फ्रेंड्स, स्पार्क प्लग में स्लोली करंट मार रहा है, जस्ट 8 सिलेंडर B8। सो हम लोग कैरिंग सेंसर फिटिंग करके एक दूसरा पार्ट में आपको शो करेगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। लाइव ज़िंदगी, लाइव बांग्लादेश। अल्लाह हाफ़िज़।